काश मैंने वैसा ना कहा होता। आई विश आई हैडंट सेड दैट। आई विश आई हैडंट सेड दैट। काश हमारे पास बात करने का ज़्यादा समय होता। आई विश वी हैड मोर टाइम टू टॉक। आई विश वी हैड मोर टाइम टू टॉक। इस परेशानी को हल करना बड़ा मुश्किल है। इट इज़ अ हार्ड नट टू क्रैक। इट इज़ अ हार्ड नट टू क्रैक। यह मेरे लिए बहुत ज़्यादा आश्चर्यजनक था। इट वॉज जॉ ड्रॉपिंग फॉर मी। इट वॉज जॉ ड्रॉपिंग फॉर मी। मुझे किसी की झूठी तारीफ करने की आदत नहीं है। आई एम नॉट अकस्टम्ड टू फ्लैटर एनी वन। आई एम नॉट अकस्टम्ड टू फ्लैटर एनी वन। जो तुम्हें सोचना है सोचो। थिंक वट एवर यू वॉन्ट। थिंक वट एवर यू वॉन्ट। मैं इस बात की तह तक जाऊंगा। आई विल गेट टू द बॉटम ऑफ दिस मैटर। आई विल गेट टू द बॉटम ऑफ दिस मैटर। यह करना तुम्हारे बस की बात नहीं है। डूइंग दिस इज बियॉन्ड योर कैपेसिटी। डूइंग दिस इज बियॉन्ड योर कैपेसिटी। क्या तुम्हारे दिमाग में कुछ खराबी है? इज देयर एनी स्क्रू लूज इन योर माइंड। इज देयर एनी स्क्रू लूज इन योर माइंड। मैं उसके मुंह पर काली पोत दूंगा। आई विल ब्लैकन हिज फेस। आई विल ब्लैकन हिज फेस। उसे अपनी गलती का पछतावा नहीं है। ही हैज नो रिग्रेट्स अबाउट हिज मिस्टेक। ही हैज नो रिग्रेट्स अबाउट हिज मिस्टेक। अपनी हदें पार मत करो। डोंट क्रॉस योर लिमिट्स। डोंट क्रॉस योर लिमिट्स। या तो तुम बोल लो या मुझे बोलने दो। आइदर यू स्पीक और लेट मी स्पीक। आइदर यू स्पीक और लेट मी स्पीक। उसने मेरी सलाह नहीं मानी। ही डिड नॉट टेक माई एडवाइस। ही डिड नॉट टेक माई एडवाइस। यह सुनकर मेरे होश उड़ गए। आई फ्रीक्ड आउट हियरिंग इट। आई फ्रीक्ड आउट हियरिंग इट। क्या तुमने मुझे उल्लू बनाया? Did you make me fool? Did you make me fool? उसे कहने की ज़रूरत नहीं है। It's needless to say. It's needless to say. छोटी छोटी बातों पर नाराज मत हो। Don't get upset over trifles. Don't get upset over trifles. यह मेरे दिमाग से निकल गया था। It was slipped out of my mind. It was slipped out of my mind. अपने मन के वहम को दूर करो। Clarify your misconception. Clarify your misconception. मेरी बुराइयां ढूंढना बंद करो। Stop picking out my evils. Stop picking out my evils. तुम जिंदगी में बहुत आगे जाओगे। यू विल गो फार इन योर लाइफ। यू विल गो फार इन योर लाइफ। जब मैं दूसरी लड़की से बात करता हूं तो उसे जलन होती है। शी गेट्स जेलस व्हेन आई टॉक टू अनदर गर्ल। शी गेट्स जेलस व्हेन आई टॉक टू अनदर गर्ल। तुमने यह किसके कहने पर किया? At whose behest did you do it? At whose behest did you do it? पहले तुम मुझे बताओ, तब मैं तुम्हें जाने दूंगा। Tell me first, then I will let you go. Tell me first, then I will let you go. कम से कम मेरी सुनो तो सही। At least hear me out. At least hear me out. यह करने की मेरी इच्छा नहीं है। इट्स नॉट माई विल टू डू। इट्स नॉट माई विल टू डू। मेरा किसी को नीचा दिखाने का कोई मतलब नहीं था। इट वॉज नॉट माई इंटेंशन टू पुट एनी वन डाउन एट ऑल। इट वॉज नॉट माई इंटेंशन टू पुट एनी वन डाउन एट ऑल। मैं अपनी बहन को बढ़िया से बढ़िया लहंगा दिलवाऊंगा।
आई विल मेक माई सिस्टर बाय द बेस्ट लहंगा. आई विल मेक माई सिस्टर बाय द बेस्ट लहंगा. गाली गलौज मत करो. डोंट एक्सचेंज हॉट वर्ड्स. डोंट एक्सचेंज हॉट वर्ड्स. अपनी इज्जत का ख्याल करो. टेक केयर ऑफ योर रेपुटेशन. टेक केयर ऑफ योर रेपुटेशन. इसमें मेरा क्या कसूर है? व्हाट्स माई फॉल्ट इन इट? व्हाट्स माई फॉल्ट इन इट? यह मेरे लिए चमत्कार से कम नहीं है. इट्स नथिंग शॉर्ट ऑफ अ मिरेकल फॉर मी. इट्स नथिंग शॉर्ट ऑफ अ मिरेकल फॉर मी. सुनी सुनाई बातों पर भरोसा मत करो. डोंट बिलीव इन हियर सेज. डोंट बिलीव इन हियर सेज. मुझे कुछ रुपए दे दो. गिव मी सम मनी. गिव मी सम मनी. मैं तुम्हारे पक्ष में नहीं हूँ. आई एम नॉट इन योर फेवर. आई एम नॉट इन योर फेवर. मुझे तुम्हारी ईमानदारी पर शक है. आई एम नॉट श्योर फॉर योर ऑनेस्टी. आई एम नॉट श्योर फॉर योर ऑनेस्टी. अपना खाली दिमाग मत दौड़ाओ. डोंट यूज योर आइडल माइंड. डोंट यूज योर आइडल माइंड. फालतू में ज्यादा मत सोचो. डोंट थिंक अननेसेसरीली. डोंट थिंक अननेसेसरीली. तुम थोड़े चिंतित लग रहे हो. यू सीम टू बी लिटिल ट्रबल्ड. यू सीम टू बी लिटिल ट्रबल्ड. मुझे अपनी आंखों पर विश्वास नहीं हो रहा है. आई एम नॉट एबल टू बिलीव इन माई आईज. आई एम नॉट एबल टू बिलीव इन माई आईज. बेहतर होगा कि आप उसकी बातों पर ध्यान ना दें. इट विल बी बेटर इफ यू डोंट पे अटेंशन टू हिज वर्ड्स. इट विल बी बेटर इफ यू डोंट पे अटेंशन टू हिज वर्ड्स. क्योंकि मैं तुम्हें परेशानी में नहीं डालना चाहता हूँ. बिकॉज आई डोंट वॉन्ट टू गेट यू इन टू ट्रबल. बिकॉज आई डोंट वॉन्ट टू गेट यू इन टू ट्रबल. मैं तुम्हारे जवाब का बहुत देर से इंतज़ार कर रहा हूँ. आई हैव बीन वेटिंग फॉर योर रिप्लाई फॉर लॉन्ग. आई हैव बीन वेटिंग फॉर योर रिप्लाई फॉर लॉन्ग. थैंक यू वेरी मच गाइज. अच्छा लगे वीडियो तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और लाइक करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा. थैंक यू वेरी मच.